लगातार खांसी की वजह से अगर आपका सर फट रहा है तो ये वीडियो आपके लिए। नमस्ते, मैं डॉक्टर राहुल लवानिया। बदलते मौसम में ठंडी चीजों का ज्यादा उपयोग करने की वजह से अगर आपको खांसी और कफ की शिकायतें आ रही हैं तो मैं आपकी इन्हीं सारी समस्याओं के लिए एक रामबाण इलाज लेके आया हूँ, जो कि है ग्रोसम हेल्थ केयर कफ सिरप। इसमें सौंठ, वसा, तुलसी, मुलेठी, दालचीनी ऐसी 16 आयुर्वेदिक नेचुरल हर्ब हैं। ये आपकी खांसी की और कफ की समस्याओं को जड़ से खत्म करता है। इसको ऑर्डर करने के लिए आप हमारे अमेजोन पे से डायरेक्ट ऑर्डर कर सकते हो या दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हो। बल्क ऑर्डर के लिए भी आप हमें कॉल कर सकते हो। थैंक यू।